चलो दोस्तों, देखते हैं कौन सी बॉल सबसे पहले कांच तोड़ पाएगी। सबसे पहले जिम बॉल की बारी आई, लेकिन उसने तो खरोंच तक नहीं दी। दूसरे नंबर पर टेनिस बॉल आई, वो कांच को छूकर वापस लौट गई। तीसरे नंबर पर डॉज बॉल ने कोशिश की, मगर वो भी कांच का कुछ नहीं बिगाड़ पाई। अब बारी आई फुटबॉल की, लगा जैसे ये तोड़ देगी, लेकिन इसने भी निराश कर दिया। उसके बाद स्ट्रेस बॉल फेंकी गई, लेकिन वो भी कांच पर हल्की सी खरोंच तक नहीं डाल पाई। ट्रिक्स बॉल ने भी ट्राई की, लेकिन वो भी वापस लौट गई। सॉकर बॉल भी कांच नहीं तोड़ पाई। आखिर में बारी आई बॉलिंग बॉल की। क्या ये कांच को तोड़ पाएगी? दोस्तों, कांच टूटने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। लग नहीं रहा था कि बॉलिंग बॉल ये कर पाएगी, लेकिन इसने तो कांच के टुकड़े टुकड़े कर दिए।